इन लोगों की सोसाइटी में एक बिल्ली आती है जो कि बहुत ही फ्रेंडली थी। जो भी इसके साथ खेलता था वो इन सबको अपने साथ इस दीवार के पास ले जाती थी और फिर इस दीवार को ऐसे देखने लगती थी जैसे कुछ बताना चाह रही हो। जब ये व्यक्ति इस दीवार के पास जाता है तो उसे इस पाइप से किसी के रोने की आवाज आती है। कैमरे की सहायता से इसके अंदर देखने पर इनकी नजर एक किटन के ऊपर पड़ती है। किटन की हालत देखकर ऐसा लग रहा था कि ये यहाँ पर काफी दिन से फंसी हुई है, इसलिए ये भले लोग सबसे पहले इसे कुछ खाना देते हैं और उसके बाद इसकी मदद के लिए रेस्क्यू टीम को बुलाया जाता है। रेस्क्यू टीम तुरंत आकर इस दीवार को तोड़ने में लग जाती है और कुछ ही देर के बाद जैसे ही ये पाइप दिखने लगता है ये लोग उस पाइप का एक टुकड़ा काटते हैं और उसे हटाते ही ये किटन बाहर आ जाती है।